हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक होंगे, जहाँ होंगे खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ खुश होंगे। आज मैं आपके साथ कॉकरोचेस भगाने का, घर में अगर आपके कॉकरोचेस आ गए हैं और कोई हल समझ नहीं आ रहा कि इसको किस तरह घर से भगाएं और आइंदा घर में आए भी ना, तो आज आपके साथ बहुत ही अमेजिंग मैं जी एक होम मेड पेस्ट बनाना बताऊँगी। और उससे पहले आपके साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की क्यूकम्बर क्रीम बनाना बता रही हूँ, जो कि गर्मियों के लिए है। अस्सलाम वालेकुम जनाब, उम्मीद करते सब लोग ठीक होंगे, जहाँ होंगे खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ खुश होंगे। आज की वीडियो बहुत ही अमेजिंग वीडियो है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो इंडोर काम करते हैं या आउटडोर काम करते हैं और जी वो उनकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो चुकी है, बहुत ज़्यादा जी ऑयली हो रही है, सन टैन की वजह से, धूप की रोशनी की वजह से, गर्मी की वजह से बहुत ज़्यादा जी क्या हो जाती है, स्किन डल हो जाती है। तो आपके साथ मैं एक बेहद आसान टिप शेयर करने जा रही हूँ, जिसकी तमाम चीज़ें आपके घर में, आपके किचन में मौजूद है। ना ज़्यादा लंबा चौड़ा खर्चा है और ना ही बाज़ार से कुछ लाने की दिक्कत है। तो जी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की जी क्यूकम्बर क्रीम या क्यूकम्बर जेल मैं आपके साथ शेयर करूँगी। इसके लिए आपको एक खीरा चाहिए होगा, जो कि ईज़िली आपको मिल जाता है। आपने इसको क्रश कर लेना है। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। दुनिया के किस कोने से आप हमारी वीडियो को देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो वहाँ पे जाके भी फॉलो कर लीजिए। और अगर आप भी कोई वीडियो सीखना चाहते हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, इंशाल्लाह मैं बनाकर आपके साथ शेयर कर दूँगी। खीरा बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, ख़ास तौर पे सनबर्न जो हो जाता है घर में काम करने की वजह से, चूल्हे के आगे काम करने की वजह से, डर्ट पोल्यूशन की वजह से या फिर सन टैन की वजह से, आउटडोर वर्क करने की वजह से हमारे पोर्स ओपन हो जाते हैं, स्किन डार्क हो जाती है, डल हो जाती है, कुछ लोगों की बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑयली हो जाती है या फिर बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है। तो ये सब स्किन को सूट करता है, सभी इसको लगा सकते हैं, इसके अमेजिंग रिजल्ट आते हैं। एक खीरा लिया था मैंने, बड़े साइज़ का खीरा था, उसको मैंने जी ग्रेटर के साथ ग्रेट कर लिया। देन हम इसको जी स्क्वीज़ कर लेंगे, यानी इसका हमने पानी निकाल लेना। बेसिकली इस वीडियो में हमें चाहिए होगा खीरे का पानी, और इसके साथ आगे चल के हम एक जेल, एक क्रीम बनाएंगे जो कि बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का रिज़ल्ट देगी, स्पेशली उन लोगों को जिनकी स्किन की जो फ्रेशनेस है बिल्कुल डल हो चुकी है। कोई समझ नहीं आ रहा कि जिसकी स्किन इतनी ज़्यादा डल, ड्राई, डैमेज क्यों हो रही है। ना सिर्फ स्किन को जी रिंकल फ्री करेगा, बल्कि आपकी स्किन को जी स्पॉटलेस भी करेगा, शाइन भी लाएगा, ग्लो भी लाएगा। अब मैंने एक जी स्ट्रेनर ले लिया, उसके साथ मैं इसको स्ट्रेन कर लूँगी। खीरे का जो गूदा है उसको हम अलहदा कर लेंगे, और जो खीरे का पानी है हमें वो इसमें चाहिए होगा। खीरा जितना खाने में मुफीद है उतना लगाने में भी इसके 100% रिज़ल्ट मिलते हैं। आपकी स्किन को डीप क्लीन करने के लिए, आपकी स्किन को यंग करने के लिए, आपकी स्किन को रिंकल फ्री करने के लिए, स्पॉटलेस करने के लिए, ग्लास स्किन बनाने के लिए इसके अमेजिंग रिज़ल्ट हैं। स्पेशली गर्मियों में इसके बहुत अमेजिंग रिज़ल्ट मिलते हैं अगर आप इसको यूज़ करते हो। ओके जी, जो खीरे का अंदर वाला पल्प था वो मैंने ले लिया है, ठीक है जी, जो उसका गूदा सा था, ठीक है। उसके अंदर आप 1 टेबल स्पून चीनी डाल के हाथों पैरों पे इसको स्क्रब कर लो, तो हाथों पैरों के ऊपर जितनी भी डेड स्किन आ चुकी है सन टैन की वजह से वो ईजिली रिमूव हो जाएगी, हाथों पैरों की स्किन चमक जाएगी, ठीक है जी। इसको आप इस तरह यूज़ कर सकते हो। और इसका जो पानी है इसको हमने किस तरह यूज़ करना है, इसके पानी के अंदर आपने डाल देना है 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। क्योंकि मेरे पास खीरा साइज़ में बड़ा था तो इसमें 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ले रही हूँ। आपने जी इसके तकरीबन ये आधा कप मेरे पास निकला है जो खीरे का पानी है। आप अपने खीरे के पानी के हिसाब से इसमें अगर आप चाहो तो 1 टीस्पून भी ऐड कर सकते हो। मैं इसमें 1 टेबल स्पून ले रही हूँ। अच्छा, इसको आपने डाल के अच्छी तरह घुमा लें, इसमें कोई लम्स या गुठली वगैरह ना हो, इसको अच्छी तरह घुमा लीजिए पहले। फिर उसके बाद इसको हमने जी देचकी में डाल के, स्टोव में डाल के इसको इतनी देर पकाना है जब तक कि गाढ़ी सी क्रीम नहीं बन जाता। अब मैंने एक सॉस पैन ले लिया, उसमें मैंने जितना भी जी ये लिक्विड था सारा डाल दिए। अब हम आ चुके हैं किचन में, और स्टोव के नीचे मैंने चुनी मुनी आंच पे इसको पकने के लिए रख दिए। हल्की सी आंच पे इसको आपने पकने के लिए रख देना है, ज़्यादा तेज़ आंच नहीं करनी वरना फटाफट पक जाएगा और जल के चिपक जाएगा, ठीक है जी। ये कुछ टिप्स हैं आपने ज़रूर फॉलो करनी है। हल्की सी आंच पे इसको पकाना है, फटाफट ये बन जाता है। चमचे को आपने इस पर कंटिन्यूसली चलाना है। ये मैं आपको साथ साथ दिखा रही हूँ ताकि आप देख सको कि कितना ज़बरदस्त किस्म का जी इसका एक पेस्ट सा बन जाएगा। अभी क्रीम सी बन जाएगी, वो किस तरह बनेगी वीडियो के अगले से मैं आपको दिखाती हूँ। ओके जनाब, आप देखें जी, चंद ही सेकंड्स में ये देख रहे हो आपके ये थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। तकरीबन 1 मिनट भी नहीं लगता हो, ये गाढ़ी हो जाती है, बिल्कुल क्रीम सी बन जाती है। आंच को आपने अगेन मैं आपको बता दूँ बहुत हल्का रखना है।
चलें जी, दिस इज़ रेडी, दिस इज़ डन। ये बिल्कुल बन चुका हुआ है। अब मैं इसको और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करूँगी। अगर इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा कर लोगे ना तो ये जो आपकी हंडी है उसमें चिपक जाएगा। दूसरा ये कि बहुत ज़्यादा हार्ड हमें नहीं चाहिए, बस इस तरह से होना चाहिए। मैं आपको साथ साथ पूरा दिखा रही हूँ वीडियो के अंदर, ताकि आप देख सको। कुछ इस तरह से इसका जेल सा, इसकी क्रीम सी बन जाए, कुछ इस तरह से। बस आपने इसको स्टोव से फ़ौरन से उतार लेना है। ये देखें, इस तरह से इसकी क्रीम सी बन जाएगी, जेल सा बन जाएगा। उसके बाद इसको हम ठंडा कर लेंगे और उसमें 2 चीज़ें और क्या शामिल करनी है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। चलें जी, देखिए बहुत ही प्यारी सी इसकी क्रीम सी बन के रेडी हो गई है। अब इसमें 2 चीज़ें हम और शामिल करेंगे। इसको ठंडा करना ज़रूरी है, पर इसको ठंडा कर लीजिए। जैसे ये ठंडा हो गया है तो मैं इसमें ऐड करूँगी जी एलोवेरा जेल। एलोवेरा जेल आप चाहो तो मार्केट वाला भी ऐड कर सकते हो, घर वाला जो होता है वो भी ऐड कर सकते हो, बट मैं आपको कहूँगी कि जो मार्केट वाला होता है वही इसमें ऐड करें, ताकि जो इसकी शेल्फ़ लाइफ़ है वो बढ़ जाए। अगर आप ज़्यादा दिनों के लिए 7-8 दिन के लिए बना के रखना चाहते हो तो आप इसमें मार्केट वाला ही ऐड करें, ठीक है जी। मैं इसमें ऐड कर दूँगी एलोवेरा जेल 1 टेबलस्पून, ठीक है। उसको भी डाल के इसके अंदर हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। एलोवेरा जेल भी स्किन को क्या करता है जी, शाइन देता है, स्किन को स्मूथ करता है, सन टैन को ख़त्म करता है, स्किन के पोर्स को क्लियर करता है, स्किन को जवान करता है और खूबसूरत बनाता है। इसमें हम तकरीबन 3 इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं, जिसमें खीरा है, खीरे का पानी है, और इसके साथ ही जी हम क्या कर रहे हैं, इसमें अब एलोवेरा जेल शामिल करेंगे। एलोवेरा जेल मैंने आपको बता दिया, आप फ्रेश भी यूज़ कर सकते हो। अगर फ्रेश की आपने वीडियो नहीं देखी किस तरह घर में बनाते हैं, तो मैंने जी वो बना के अपने चैनल पे शेयर कर दी। ऊपर आई बटन में जी या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उसको क्लिक करेंगे तो आपको जी मेरी पूरी वो रेसिपी मिल जाएगी। घर में आप किस तरह बना सकते हो एलोवेरा जेल। एलोवेरा जेल को भी इसमें हमने शामिल कर दिया है। अच्छा, जिन लोगों की स्किन ड्राई है वो इसमें जी एवियन का कैप्सूल डाल सकते हैं, विटामिन ई का, या फिर इसमें आप आलमंड ऑयल डाल सकते हो। कोई भी एक चीज़ आप इसमें डाल सकते हो। वो ऑयल जो आपकी स्किन को सूट करता है वो ऑयल आप इसमें डाल दो, चंद ड्रॉप। और जिन लोगों की स्किन ऑयली है तो वो फिर इसमें कोई भी ऑयल शामिल ना करें, उसको डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है जी। दोनों स्किन वालों को मैंने बता दिया कि जी ड्राई स्किन वाले किस तरह इसको यूज़ कर सकते हैं और ऑयली स्किन वाले इसको किस तरह यूज़ कर सकते हैं। इसके अमेजिंग रिजल्ट हैं। रात के वक्त आपने इसको लगाना है जी, तकरीबन 1 घंटे के लिए आप इसको अप्लाई करोगे। एप्लीकेशन लगाने का टाइम तकरीबन 1 घंटा है। मैंने इसमें एक जी एवियन का कैप्सूल शामिल कर दिया है, ठीक है जी। उसके बाद जी हम इसको मिक्स करेंगे। बनाने के बाद इसको आपने फ्रिज में रखना है, ठीक है। ठंडी जगह पे इसको बना कर रखेंगे। रात के वक्त इसको अप्लाई कीजिए, 1 घंटे के लिए लगा रहने दीजिए। उसके बाद नॉर्मल वाटर से जी आप अपने फेस को धो लीजिए। हाथों पे, पैरों पे, फेस पे, नेक पे आप इसको ईजिली लगा सकते हो। रिंकल को आपके बिल्कुल रिमूव कर देगा, स्किन को यंग करेगा, ग्लो देगा और फेयरनेस भी देगा और स्पॉटलेस कर देगा। तो ये आप देख रहे हैं खीरे का ज़बरदस्त किस्म का कमाल है जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। आज की वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी है। कुछ इस तरह से जी आप इसको लगाकर हल्का सा मसाज कर लीजिए स्किन पे, ताकि अच्छी तरह स्किन के अंदर ये जज्ब हो जाए। उसके बाद इसको वॉश कर लीजिए। आपको मैंने दिखा दिया इसको बनाने का मुकम्मल तरीका। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ओके गाइस, अब मैं आपको बता देती हूँ किस तरह जी आप कॉकरोचेस से जान छुड़वा सकते हैं, और बेहतरीन एक घरेलू टोटका मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसके तमाम चीज़ें आपके घर में ही आपको तकरीबन मिल जाएंगी। 1-2 होंगी जो आपको बाज़ार से लानी पड़ेंगी, ठीक है जी। इसके लिए हमने खुश्क दूध ले लिया, मिल्क पाउडर जो खुश्क ड्राई मिल्क पाउडर होता है वो हमने इसमें ले लिया 1 टेबलस्पून। इसी के साथ इसमें हम ले लेंगे 1 टीस्पून कोई भी खुशबू वाला जो पाउडर होता है, टैल्कम पाउडर जो हम लगाते हैं वही जी, आपने इसमें 1 टीस्पून शामिल कर देना है। 1 टेबलस्पून आपने इसमें शामिल कर देना है बोरिक पाउडर, जो कि यूजली घरों में कैरम बोर्ड वगैरह खेलने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तमाम चीज़ें हम जी कॉकरोचेस की फेवरेट इसमें डालेंगे। और इससे पहले इफ़ यू रिमेंबर गाइस, मैंने आपके साथ एक स्प्रे बनाना शेयर किया था, बहुत ही अमेजिंग उसके रिजल्ट आए थे, आपने उसका बहुत अच्छा फीडबैक दिया था। तो आज मैं आपके साथ एक पेस्ट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आपके वॉशरूम में, आपके किचन में, आपके कमरों में, आपके घर में, सेन में ढेर सारे कॉकरोचेस हो चुके हैं, क्योंकि एक कॉकरोच आता है तो साथ पूरा टब्बर ले आता है, और बहुत ज़्यादा जी हो जाते हैं कॉकरोचेस घर में, तो उससे जान छुड़वाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और ना सिर्फ जरासीम लेके आता है, बल्कि जी खाने पीने की चीज़ों को ख़राब भी कर देता है। तो जी आपने ये चीज़ें इसमें शामिल करनी जो मैं आपको बता रही थी, तो इंशाल्लाह दोबारा कॉकरोचेस आपके घर नहीं आएंगे। अब इसमें 1 टेबलस्पून हमने बोरिक पाउडर ऐड कर दिया। इसका हम पेस्ट बनाएंगे, और पेस्ट बनाने के लिए जो हमें चीज़ चाहिए होगी वो चाहिए होगा हमें फ्रेश मिल्क। खुला दूध ले लीजिए, डब्बे वाला हो तो वो ले लें, या फिर खुला दूध जो हो वो भी आप इसमें डाल सकती हैं। एक चीज़ यहाँ पे मेक श्योर कर दूँ कि जो जी आपने पेस्ट बनाना है वो दूध के साथ ही बनाना है, पानी वगैरह इसमें ऐड नहीं करना है। मैं आगे आपको दिखाती हूँ वीडियो में। ये देखें जी, कुछ इस तरह से आपने दूध लेना है, तकरीबन 3-4 टेबलस्पून दूध इसमें जाएगा और उसका एक गाढ़ा सा पेस्ट बन जाएगा।
अच्छा जी, जितनी देर में मैं इसका पेस्ट बना रही हूँ, अगर अभी तक चैनल को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। ओके, ये बहुत ही अमेजिंग पेस्ट है और इसके रिज़ल्ट भी बहुत ज़्यादा अमेजिंग आते हैं। अगर आप वो जो स्प्रे मैंने आपको होममेड बनाना बताया था उसके इस पेस्ट को बना कर यूज़ करेंगे तो यू विल गेट एक्सीलेंट रिज़ल्ट जी, बहुत ज़बरदस्त। क्योंकि कॉकरोचेस बहुत ज़्यादा जी गंद भी लाते हैं और लड़कियां तो ख़ास तौर पे जी कॉकरोचेस को देखकर उनको तो चीखें निकल जाती हैं। तो खैर आइंदा आपके घर में ये मसला नहीं होगा, कॉकरोचेस आपके घर में आएंगे नहीं जब आप इसको बनाकर यूज़ करेंगे। ओके जी, अब मैं इसका पेस्ट बना लूँगी। इसके लगाने का जो तरीका बेहद आसान है। जैसे वॉशरूम के दरवाजे होते हैं, किचन के दरवाजे, तो उसके पीछे लगा दीजिए। और इसके अलावा जो नालियाँ वगैरह होती हैं किचन की या फिर वॉशरूम वगैरह की, उधर थोड़ा थोड़ा सा ये पेस्ट उसकी दीवार के किसी साइड पे लगा दीजिए ताकि जो कॉकरोचेस वगैरह उसको खाने के बाद ना आए आपके घर में। सिंक में जो होता है वहाँ पर भी आप इसको लगा सकते हैं, बेसन वगैरह में भी बिल्कुल आपने थोड़ा थोड़ा सा लगाना है। मैं भी आपको आगे लगा के दिखाऊंगी, बिल्कुल ड्रॉप से छोटा छोटा सा ड्रॉप करके आप इसमें लगाओगे और उसके बाद आप देखोगे इंशाल्लाह दोबारा कॉकरोचेस आपके घर में दाखिल नहीं होंगे। इस तरह एक ड्रॉप सा आपने ले लेना है और इसको आपने लगा लेना है जहाँ भी आपके घर में कॉकरोचेस मौजूद है। तो ऐसा लगाने से अंदर नहीं आएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आज की वीडियो आपको कैसी लगी है। ये मैं आपको लगा कर दिखा रही हूँ। कोई और वीडियो सीखना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर बताइएगा। यू बेटर नोज़ कि आपके घर में कहाँ पर कॉकरोचेस हैं, वहाँ पर आप इसका थोड़ा थोड़ा सा करके इसको लगा देंगे वक्फे से। तो जी इंशाल्लाह आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय, टेक केयर।